हेलो फ्रेंड्स, एसएससी सीएचएसएल 2021 का टाइपिंग का रिजल्ट आउट हो गया है टाइपिंग स्किल के लिए। चलिए देखते हैं कितना रहा इसका कट ऑफ और चेक करते हैं कि मेरा हुआ है कि नहीं। तो मेरे पास पीडीएफ पहले से डाउनलोड है। यहाँ अपन डाउनलोड में गए और ये रहा एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग के लिए कट ऑफ। यहाँ आप देख सकते हैं यूआर का कट ऑफ गया है 199.69। ये यूआर का कट ऑफ है। और ईडब्ल्यूएस ओबीसी एसटी एससी भी आप देख सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कि मेरा इस नाम आया है कि नहीं टाइपिंग के लिए लिस्ट में। ये अपन लिस्ट वन खोलें, यहाँ मैं अपना नेम सर्च करता हूँ। मयंक। तो फ्रेंड्स, मेरा एसएससी सीएचएसएल 2021 में ये टाइपिंग के लिए मेरा नाम आ चुका है, जो कि 6 जनवरी को होने वाली है। तो जिनका जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको ऑल द बेस्ट।